बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये एलजी का फ्रिज है। इसकी पिन वाल और रिचार्ज का जो टंक है ये लीक है। बाकी जो ये सही है, बाकी ये कूलिंग बिल्कुल भी नहीं कर रहा था, हल्की हल्की कूलिंग कर रहा है। इसकी ये दो टाँकें लीक हैं, यहाँ से गैस जो है लीक होगी। ये देखो पूरा ऑयल आया हुआ है और रिचार्ज की लाइन भी ऐसा ऑयल आया हुआ है और पिन वाल पे भी सारा ये ऑयल आया हुआ है। इस वजह से ये कूलिंग नहीं कर रहा। और पहले टॉर्च की मदद से पहले इसको दोनों को गर्म करना है, अच्छी तरीके गर्म करके दोनों को इस तरीके से पूरी हीट देनी है, ताकि ये ऊपर जो कार्बन वगैरह पड़ा जमा हुआ है सारा जल जाएगा। फिर आपको टांका जो है सही लगेगा। इस तरीके से आप टांका लगाओगे फिर सही नहीं लगेगा, क्योंकि फिर हल्की सी बत्ती लगा के फिर रेगमाल से इसको अच्छी तरीके से साफ़ करके उसके बाद ये नट को टांका लगाना है। ऐसे टांका सही भी नहीं आएगा, कहीं ना कहीं से ये लीकेज रह जाएगा। तभी हमने इसको पहले बिल्कुल लाल कर दिया, ताकि ये जो कार्बन हो कचरा हो सारा ऊपर से जल जाए। जलने के बाद फिर रेगमाल से इसको साफ़ कर देना है। साफ़ करने के बाद फिर ये टांका देखो हमारा जैसा हो गया टांका। इस तरीके आप टांके लगा के भी इसके अंदर पिन वाल भी लगा दी। पिन वाल लगा के फिर इसको प्रेशर डालेंगे, प्रेशर डाल के फिर इसको चेक करेंगे ये टांके लीक हैं या नहीं है। हमारे टांके ओके होंगे तो फिर हम इसका गैस रिचार्ज करेंगे, इंशाल्लाह सही कूलिंग करेगा। तो अभी इसको जो है वैक्यूम पे लगाना है, ताकि 10 से 15 मिनट इसको वैक्यूम ही लाजमी करें। और जितना वैक्यूम अच्छा करोगे तो आपकी कूलिंग बिल्कुल अच्छी होगी, और वैक्यूम सही नहीं होगा तो फिर कूलिंग भी सही नहीं होगा। तो इसको 10 से 15 मिनट वैक्यूम लाजमी क्या करें, चाहे कोई भी फ्रिज हो तो उसको वैक्यूम लाजमी क्या करें। अब ऐसे गैस से डाल देते हैं तो फिर कूलिंग सही वो नहीं करता। अभी हमारा वैक्यूम जो है बिल्कुल मुकम्मल हो गया है। अभी हमें ये सिलेंडर जो है इसको लगा देंगे कैच के साथ। ये हमारे पास गैस है 134 हनीवेल की ये गैस है, बहुत अच्छी गैस है और इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा आ रहा है। अभी हमने 30 या 50 का इसका प्रेशर पहले डाल दें। डालने के बाद फिर जो है फ्रिज इसका स्टार्ट करना है। ज़्यादा गैस का प्रेशर नहीं देना, 30 से 40 का प्रेशर डाल के उसके बाद गैस का प्रेशर दे के फिर स्टार्ट करें। अभी हमारा कंप्रेसर जो है वो स्टार्ट हो चुका है। वो एक्स्ट्रा से उसकी सुई जो है वो 0 से आ रही है। इसको देखते हैं कि क्या होता है। इंशाल्लाह फिलहाल तो बहुत अच्छी कूलिंग कर रहा है। और 10 का प्रेशर, इससे ऊपर ज़्यादा प्रेशर नहीं करना। अभी इसकी नालियाँ चेक कर रहे हैं तो माशाल्लाह से गर्म हो रही हैं। ये कंडेंसर की लाइनें हैं, ये गर्म होती हैं। जब गर्म नहीं होगी तो ये कूलिंग नहीं करेगा, क्योंकि ये अच्छी तरीके से सही गर्म हो रही हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी पर बटन भी दबा दें, लाइक भी कर दें। ये देखिए LG के इसके जो फ्रिज है, और ये ऊपर के खाने के अब देख रहे हैं कूलिंग कैसी कर रहा है। माशाल्लाह से इतनी देर में ये बर्फ़ जमाना सही शुरू कर दी। हल्की हल्की सी बर्फ़ जम रही है, अभी तो स्टार्ट हुआ है। तो थोड़ा 1 घंटे तक इसकी कूलिंग शुरू हो जाएगी। माशाल्लाह से बहुत अच्छी कूलिंग हो रही है। और नीचे से भी देखिए इसकी कूलिंग शुरू हो रही है।